SR टेक चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें एंड बेल आइकन को दबाना ना भूलें। हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त श्रीपाद आपका SR टेक चैनल पे स्वागत है। मैं आपको Vivo Y51L में नोटिफिकेशन रिंगटोन को कैसे सेट करें ये दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों, आप वीडियो को पूरा देखेंगे वीडियो तो आपको समझ में आएगा। दोस्तों, आधे में से मत देखना। दोस्तों, मैं आपको Vivo Y51L में रिंगटोन कैसे सेट करें वो बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, आपको एक एप्लीकेशन की गरज गिरेगी जो रिंगटोन मेकर के नाम से आता है। आपको प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाके आपको यहाँ पे रिंगटोन मेकर ऐसा सर्च करना है। रिंगटोन मेकर आपको फ्री अवेलेबल होगी और 4.8 की रेटिंग है दोस्तों। इसको ये आपको डाउनलोड करना है, रिंगटोन मेकर MP3 कटर। आपको दोस्तों मैं सेटिंग में बता भी देता हूँ कि हमको Vivo वालों ने एक नोटिफिकेशन के लिए आपको कस्टम ऑप्शन दिया नहीं। कस्टम रिंगटोन पे आपको भी सेट करेंगे, कस्टम ऑप्शन दिखेगा ही नहीं। मैंने वो एप्लीकेशन डाउनलोड करा है दोस्तों। आप भी ये एप्लीकेशन को डाउनलोड करो। ये एप्लीकेशन आप ओपन करेंगे तब आपको वहाँ पे कस्टम रिंगटोन का ऑप्शन आएगा। तो चलो दोस्तों, अपन रिंगटोन मेकर को ओपन करके देखते हैं। दोस्तों, एप्लीकेशन का इंटरफेस ऐसा रहेगा। आपको रिंगटोन पे क्लिक करना है। रिंगटोन पे जाके दोस्तों आपको यहाँ से आपके पास जो रिंगटोन होंगे आपको जो सेट करना है वो आप सेट कर सकते हो। अभी दोस्तों, इमेजिन ड्रैगन ये रिंगटोन नोटिफिकेशन आपको सेट करना है। इसमें आपको जाना है दोस्तों एडवांस सेटिंग में। आपको सेट एज म्यूज़िक, सेट एज अलार्म, सेट एज नोटिफिकेशन, सेट एज रिंगटोन, आप ये चारों ऑप्शन में से आपको जो रखना है दोस्तों आप रख सकते हो। आपको सेट एज नोटिफिकेशन रखना है दोस्तों। सेट एज नोटिफिकेशन पे आपको क्लिक करना है और ओके दबा के छोड़ देना है दोस्तों। ये रिंगटोन आपकी लग गई है दोस्तों। इससे आपका नोटिफिकेशन है जो वो आपका रहेगा दोस्तों। और दोस्तों, आप चैनल पे नए हो तो प्लीज़ दोस्तों सब्सक्राइब करना। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना दोस्तों और शेयर भी करना दोस्तों।